आप इस पंछी को देखिए, ये बिल्कुल कबूतर की तरह है, लेकिन ये कबूतर है नहीं दोस्तों। तो अगर आपको पता है इसका नाम क्या है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, कमेंट में ज़रूर बताना। शहर में बड़े बड़े नेटवर्क और मोबाइल फ़ोन यूज करने की वजह से हमारा जो गौरैया छोटा छोटा पंछी है वो लुप्त हो जा रहे हैं, उसी तरह एग्जैक्टली सेम टू सेम ये पंछी भी ख़त्म होते जा रहे हैं। और आज देखो मेरे घर के छत में ये आया हुआ है, कितनी खूबसूरत होती है ये बिल्कुल कबूतर की तरह होती है। क्या आप बता सकते हैं कि ये पंछी कौन सा है? अगर इसका नाम अगर आपको पता है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।